जनपद बिजनौर यूपी के चांदपुर पास के ग्राम तिगरी एसपी हॉस्पिटल एसपी कॉलेज में 21102019 को स्काउट गाइड ट्रेनर द्वारा बच्चों को तिरंगे झंडे ध्वजारोहण और ध्वज में गांठ लगाने के हुनर सिखाएं। स्काउट्स एवं गाइड्स और जैसे नदी पार करना और पुल बनाकर नदी पार करना और बियाबान जंगल में कैसे रहा जाता है और खाली हाथ किसी से कैसे बचा जा सकता है। स्काउट गाइड द्वारा बच्चों को तरह तरह के हुनर सिखाएं। तृतीय दिवस कार्यक्रम बच्चों को गांठ लगाने के हुनर सिखाए, जिसने डॉक्टरी गांठ, सुधा गांठ, मछुआरा गांठ, जुलाठा गांठ व स्ट्रक्चर बनाने का प्रशिक्षण दिया गया। कार्यक्रम के अंत में तालियां बजाना जैसे नई रेल स्काउटिंग स्वागत धन्यवाद ताली का प्रशिक्षण दिया गया। सभी प्रशिक्षण काफी उत्साहित थे। इस मौके पर कॉलेज के चेयरमैन संदीप बंसल, सचिव श्री राहुल बंसल तथा रजिस्ट्रार हरविंदर सिंह आदि लोगों ने भाग लिया। तहलक न्यूज़ निजामुद्दीन सैफी की रिपोर्ट। युद्ध पर होगी पैनी नजर, हर लम्हे की दिखाएंगे खबर। खेल के मैदान से लेकर अपराध की काली गलियों तक, राजनीति के रसूख से लेकर बाजार के वजूद तक, टीआरपी के बवंडर से बचकर कराएंगे सच से सामना। हर खबर की होगी पूरी